الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد قرآنی عربی سیکھی آسان اور تیز رفتار طریقے سے ایسا دوم انٹرمیڈیٹ لیول سبق نمبر 7 ناقص سے یائے یعنی معطل کے ابواب میں سے سب سے اہم اسوات یعنی پہلے مثال ہم نے پڑھا پھر اجوف اور ناقص پھر ناقص بابی کے بعد ناقص سے یائی ہے اور ناقص سے یائی دو قسم کے ابواب اور چیپٹر کی ہیں ضربہ اور سامعہ کے تو سامعہ سے ہم پڑھ چکے ہیں رضیہ یرغا خشیہ یخشا اور خفیہ یخفا اور اس طرح اور بھی الفاظ ہیں بقیہ یبقا لیکن ابھی آج جو ہمارا سبق شروع ہو رہا ہے وہ دوسری پیٹرن کی طرف جائیں گے جزا یجزی جرا یجری بکا یبکی ان کی طرف کہ ضربہ کے وزن پر بھی آتے ہیں تو آج ہماری کردار شروع ہو جائے گی رضیہ سے ہٹ کر کے جرا یجری یعنی ان ابواب کی طرف کے جو ضرب یضرب سے اس سے پہلے ہم یہ خشیہ کی پوری مکمل کردار رضیہ کی مکمل کردار یہ ہم دیکھ چکے اور پڑھ چکے ہیں آج ہمارا سبق چلے گا جرا جزا یجزی الجزا بدلہ دینا حروف اس کے تین ہیں جیم زا اور یا جیم زا اور یا جزا اصل یا ہے لیکن اسم کے اندر یہ ایک قاعدہ ہے کہ آخر میں جب یا آ جائے تو اسما میں وہ حمزہ سے تبدیل کر کے پڑھی جاتی ہے لیکن حقیقتاً جزا یجزی ہے ضربہ یضرب سے گردان بھی بالکل آسان ہے کچھ زیادہ تبدیلیاں نہیں ہیں الا یہ کہ جو ہم پہلے پڑھ چکے ہیں ناقص سے باوی میں اسی طرح کی ہیں ناقص سے یائی کے جو ضربہ کے سامعہ کے وزن پر ابواب تھے ان میں قاعدے یا تبدیلیاں یا قانون بہت کم ہیں اس کے مقابلے میں ضربہ والے میں تھوڑا زیادہ ہے بس اس چیز کا خیال رکھتے ہوئے باقی کوئی بڑی تبدیلی نہیں ہے گردان ایک دفعہ پڑھ لیتے ہیں اشارہ کرتے ہوئے پھر اس کے بعد انشاءاللہ اس میں الفاظ کو بھی پہچان کریں گے کہ کہاں کہاں کون سا قاعدہ لگے جی ایک دفعہ لفظ پڑھ لیتے ہیں جزا جزا جزایا جزا یا جزو جزاو جزیتا جزیتا جزیتما جزیتما جزیتم جزیتم جزیتو جزیتو جزینا جزینا جزت جزت جزتا جزتا جزینا جزينا جزيتي جزيتي جزيتما جزيتما جزيتن جزيتنا جزيتو جزيتو جزينا جزينا جی غور سے دیکھیے گا الفاظ کو کہ ہم نے اس طرح کے الفاظ پہلے پڑھ چکے ہیں جزا بالکل آسان ہے اسمتا جزا یا پر زبر تھی کالا کا قاعدہ لگا تو جزا بن گیا جزا یا کوئی تبدیلی نہیں ہوئی جزو دیکھی جا سکتا ہے کہ یہاں تبدیلی ہوئی ہے اور دو قاعدے لگے ہیں کالا کا قاعدہ اور پھر التقاء ساکنین کا اب اس کے بعد کوئی اور نئی تبدیلی نہیں ہے باقی مذکر کے صیغوں میں جزیتا جزیتما جزیتم جزیتو جزینا بالکل یہ الفاظ اپنی ہیں تو گویا کہ دو لفظ ہیں جن میں سمپل سی چھوٹی سی تبدیلی ہوئی ہے اور یہ آلریڈی پہلے ہم پڑھ چکے ہیں جزا اسمتا جزا یا اور جزو اسمتا جزا یو پھر یا الف سے بدلی جزو ہو گیا پھر التقاء ساکنین دو ساکن ایک طرف آ گئے ساکن اول کو حذف کر دیا جزو بن گیا مونس پہ آ جاتی ہے بیٹا یا تو اور چار لائنیں آ گئی جزت جزتا جزینا جزیتی اب یہاں کتنے الفاظ ہیں پہلے دو لفظ ہیں مونس کے جس جزت جزتا یہ بالکل ناقص سے بابی دعا دعوا دعو یہ بالکل اس طرح چلا گیا ناقص سے بابی میں بھی انہیں دو الفاظ میں تبدیلی تھی اور اس کے بعد ان دونوں میں تھی دعت دعاتا ہم نے پڑھا بالکل اسی طریقے سے کوئی نئی چیز نہیں ہے جی جزاتا جزینا اب اس کے بعد کسی لفظ میں کوئی تبدیلی نہیں ہے
जजईना, जजईती, जजईतुमा, जजईतुन्ना, जजईतु, जजईना। तो चार अल्फाज में तब्दीली हुई है, जजा, जजउ, जजत, जजता, इन चार में। उसके अलावा बाकी में कोई तब्दीली नहीं है, लेकिन क्योंकि तर्जुमा यहाँ लिखा हुआ नहीं है, एक मरतबा मैं अरबी अल्फाज पढ़ूंगा, आप तर्जुमा कीजिएगा। जजा बदला देता है वो एक शख्स, बदला देता नहीं, बदला दिया उस एक ने। सॉरी, बदला फर्स्ट दिया टेंस उस एक ने, जी, जजाया, बदला दिया उन दो ने, जजऊ, बदला दिया उन सब ने, जजईता, बदला दिया आप एक ने, जजईतुमा, बदला दिया आप दो ने, जजईतुम, बदला दिया आप सब ने, जजईतु, बदला दिया मैंने, बदला जजईना, दिया हम सब ने, जजईते। क्या मान होगा इसका? बदला दिया आप एक औरत ने, आप एक औरत ने। औरत है, बहुत अच्छा। और जजईतुन्ना इसके क्या माना करेंगे? बदला दिया आप सब औरतों ने, बदला जजाता, क्या मान होगा इसका? दिया उस एक औरत, उन दो औरतों ने। उन दो औरतों ने बदले दिया, उन दो औरतों ने, बहुत अच्छा। अब आते हैं कि जो अल्फाज हमने पढ़े इनमें कानून, जाब्ता, कायदा क्या क्या कैसे लगे हैं। सबसे पहले जजा, लफ्ज जजा असल में था जजा या, तो क्या हुआ, कौला का कायदा हम पढ़ चुके हैं कि वो या मुतारिक हो और उससे पहले जबर हो तो कौला का कायदा लगते ही वो अली से बदल जाएगी, तो इस या को हमने अली से बदल दिया, या अपनी जगह लिखी जाएगी लेकिन ये छोटा सा अली जो आ जाएगा और इसकी ये हरकत अजब हो जाएगी, तो ये बन गया जजा, या अपनी जगह लिखी गई है लेकिन जजा बन गया। अच्छा, मैं सबक के बाद हमेशा पूछता हूँ, चलो अभी जाओ। जी, तो दूसरा लफ्ज है जजाऊ, जजाया अपनी जगह पर है। जजाऊ जैसा जैसा उसके बाद आ गया जजाऊ, ये असल में क्या है? जजाऊ असल में था जजा, यू जैसे हमने पढ़ा ना, जैसा जाराबा, जाराबा, जाराबू, ये गफरा, गफरा, गफा, रू, जाजा, यू। जैसा और ये वाव साकिन है, ये जाजा यू। अब ये हुआ कि या मुतहरिक है, उससे पहले जबर है, कौला का कायदा लगा तो ये जो है अलिफ से बदल गई, ये अलिफ, ये या, जब अलिफ से बदल गई तो अब ये अलिफ भी साकिन है और ये वो भी साकिन है, लिहाजा फिर ये अलिफ यहाँ से अजफ हो गया, तो ये बन गया जजाऊ, डायरेक्ट ये जा वो के साथ लग गई, जजाऊ। इसी तरीके से आगे लफ्ज है जजत, बिल्कुल दाद की तरह, अस्मिता, जजायत, बिल्कुल जैसे अभी हुआ, जजा, कायदे के तहत ये जो या अलिफ से बदल गई और फिर अब दो साकिन जमा हो गए, एक अलिफ है एक ये है, तो लिहाजा अव्वल को हमने अजब कर दिया, इस अलिफ को अजब कर दिया, तो जजत बन गया, जजता भी बिल्कुल ठीक इसी तरह है, तो ये हो गई माजी की गिरदान, जजा, जजाया, जजो, जजईता, जजईतुमा, जजईतुम, जजईतो, जजईना, जजत, जजता, जजईना, जजईती, जजईतुमा, जजईतुन्ना, जजईतो, जजईना। हमारे पास तीन लफ्ज थे, जरा अगर जरा की गिरदानी पढ़े तो बिल्कुल ऐसी होगा, जरा, जराया, जरो, जरईता, जरईतुमा, जरईतुम, जरईतो, जरईना, जरत, जरता, जरईना, सिर्फ जा जा की जगह रा आ जाएगी, बिल्कुल और कोई फर्क नहीं, जा की जगह रा पढ़ लेंगे, जराइना, जराइती, जराई तुमा, जराई तुमना, जराई दो। तीसरा होता बका, बा काफ या, और काफ छोटी है, काफ छोटी है, काफ मोटी होगी तो बकिया, यब का, बाकी रहना से,
वो जरा समय के वजह से हो जाएगी। ये बका या किकुनो है होते हैं ना जी। तो अब बका बकाया बकाऊ बकई तो बकई ना बकत बकाता बकई ना बकई थी बकई तुमा बकई तुम ना बकई तो बकई ना गिरदान हो गई। ये तो हो गई मुकम्मल। अब उसके बाद आते हैं अगली गिरदान मुजारे की। मुजारे की गिरदान जी एक दफा गौर से देखिएगा मुजारे की गिरदान को। यजरी ओ यजजी यजजियाने यजजूना जी तजजी तजजियाने तजजूना अजजी नजजी तजजी तजजियाने यजजीना तजजीना तजजियाने तजजीना अजजी नजजी। बिल्कुल सेम दायदु की तरह जिस तरह यदउ में पांच अल्फाज जिनसे यदउ का कायदा लगता है और आखिरी हरफ की सिर्फ हरकत को अजब कर देते हैं और वो ये अल्फाज हमारे सामने है। नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन, नंबर चार और ये नंबर पांच। ये वो पांच अल्फाज हैं कि जहां से पेश को हजब कर दिया गया, इसको यहां से क्रॉस किया गया। इन तमाम अल्फाज, इन तमाम अल्फाज से कायदे का नाम है यदु। यदु का कायदा है यदु के कायदे से इन पांच अल्फाज के आखिर से एक तब्दीली ये छोटी सी है। यजजियो तजजियो अजजियो नजजियो तजजियो के आखिर से पेश हो सकता एक, ये एक तब्दीली है। दूसरे नंबर पर, दूसरे नंबर पर थोड़ी सी बड़ी तब्दीली है और वो है इन अल्फाज में यजजूना अच्छा तजजूना और तजजीना। इन दोनों से भी या को हजफ किया, इन तीनों से या को हजफ किया है। ये वो तीन लफ्ज जिनमें बड़ी तब्दीली होती है और ये हम पहले पढ़ चुके हैं कि इन अल्फाज में थोड़ी बड़ी लेवल की तब्दीली होती है। यजजून असल क्या था किसी एक को देख लेते हो। यज़ और यहाँ यकूलू का कायदा लगता है इंतकाल हरकत। यहां से हम इस या की हरकत को मुंतकल कर देते हैं ये ज़ा को। ये हरकत ज़ा या पर आ जाएगी और यहाँ से इसके ऊपर से हजफ हो जाएगी। उसकी जगह यहाँ एक जज़्म आ जाएगी। जी तो यज अब जा पर पेश आ गए। यज जू अब या और वाउ दोनों साकिन हैं लिहाजा इस या को हम हजफ कर देंगे। ये या हजफ हो जाएगी। जी तो अब क्या बना यज जूना। सेम इसी तरीके से तज जूना भी वहां पर भी या को अलिफ से तब्दील नहीं या की हरकत को जा को दे दिया क्योंकि असल जा पर जेर है। तो इन दोनों जगहों में जो जा पर पेश आई है वो या की है लिहाजा या की हरकत को मुंतकिल किया जा को। या साकिन होने की वजह से फिर दो साकिन एक जगह आने की वजह से हजफ हो गई यजजूना बन गया। तीसरा लफ्ज हमारे पास ये तजजीना। तजजीना असल में क्या था तजजीना। तज जी जी
ये डबल या है, पहले या के नीचे जेर है। अजीना, अब यहाँ या के नीचे जेर है और इस जा के नीचे भी जेर है पहले से ऑलरेडी, लेकिन हम इसकी हरकत को यहाँ मुंतकिल करेंगे। ये वाली हरकत यहाँ से उठेगी और यहाँ जा के नीचे आ जाएगी और ये या साकिन हो जाएगी। अब दो या साकिन होने की वजह से इस या को हजफ करेंगे तो ये बन जाएगा तजजीना। ये तीन लफ्ज थे जो डिटेल तलब थे, बाकी किरदान उस तरह। जी एक दफा किरदान पढ़ेंगे। यकूलू जी यकूलों का कायदा हम पहले पढ़ चुके हैं, तो बल्कि मुझे किसी ने कहा था उनकी लिंक भेजने का जो पुराने हम पढ़ चुके हैं। मैं कोशिश करूंगा तलाश करके दोबारा अपडेट कर दूंगा यकूलों का कायदे को, आपको भेज दूंगा ताकि आपके लिए आसानी हो। जी तर्जुमा मैं करूंगा, अरबी अल्फाज आप पढ़िएगा। बदला देता है वो एक मर्द, यजी बदला देते हैं वो दो मर्द, यज्जियानी बदला देते हैं वो सब मर्द, यज्जूना बदला देते हैं आप एक मर्द, तज्जी बदला देते हैं आप दो मर्द, तज्जियानी बदला देते हैं आप सब मर्द, तज्जूना बदला देता हूं मैं एक मर्द, अज्जी बदला देते हैं हम सब मर्द, नज्जी बदला देते हैं वो एक औरत, तज्जी बदला देती हैं वो दो औरतें, तज्जियानी बदला देती हैं वो सब औरतें, यज्जीना बदला देती हैं आप एक औरत, तज्जीना बदला देती हैं आप दो औरतें, तज्जियानी बदला देती हैं आप सब औरतें, तज्जीना बदला देती हूँ मैं एक औरत, अज्जी बदला देती हैं हम सब औरतें। नज्जी जी बिल्कुल आसान है। यजी यजियाने यजूना, तजी तजियाने तजूना, अजी नजी, तजी तजियाने यजीना, तजीना तजियाने तजीना, अजी नजी। जी अब यजरी से पढ़िएगा, तर्जुमा मैं करता हूँ, आप अरबी अल्फाज पढ़िएगा। अब किससे पढ़ना है? जी यजरी से, बल्कि मैं इशारा करता हूँ आप एक एक लफ्ज पढ़ दी जाइएगा कि क्या होगा। जी यजरी से पढ़े तो क्या पढ़ेंगे इसको। यजरी जी यजरियानी जी यजरूना बहुत अच्छा, तजरी बहुत तजरियानी अच्छा। तजरूना तज अजरी नहीं, ये दोबारा पढ़िएगा, जब मैं तजरून मुझकर दोबारा पढ़िएगा, तजरू तजरूना तजरूना, और ये अजरी नजरी बहुत अच्छा। जी मोनस, तजरी अजरियानी तजरीना यजरीना, सॉरी यजरीना जी तजजीना तज तजजीना तज तजियानी नहीं तजरीना रा पढ़नी है। तजरीना तजरियानी तजरीना अजरी नजरी ठीक है। अब आते हैं अमर और नहीं पर। अमर और नहीं बिल्कुल आसान है, एक दफा मुजारे में यहाँ बना लेते हैं अमर। जी ये तजजी, इससे अमर बनाएंगे तो कैसे बनाएंगे। अलामत मुजारे हटाएंगे अलिफ लग जाएगा ठीक हो गया, और और आखिर में जज़्म आएगी या आखिर से हजब हो जाएगा तो क्या बन गया। इज इज जी से, और ये इज्जियान जी इज्जिया इज्जिया, और जमा मुज़क्किर इज्जू इज्जू, मोनस बनाइएगा। इज्री इज्जी जी इज्जियान इज्जिया बहुत अच्छा, और आखिरी
इज़ीना। बहुत अच्छा, ठीक है, बिल्कुल सही है अमर। और नहीं, इससे भी आसान है, क्योंकि नहीं में सिर्फ हमें वो लगाना पड़ता है, सिर्फ और सिर्फ ला। देखें, इज्जे बदला दो आप, एक बार इज्जिया बदला दो आप, दो इज्जू, वही हम मुजारे, सिर्फ ता को हटाकर अलिफ लगा दिया, इज्जी इज्जिया इज्जीना, बदला दें आप सब खबर, ला तज्जी ला तज्जिया ला तज्जू, ला तज्जी ला तज्जिया ला तज्जीना, और अगर जरा यजरी से हो तो इजरी इजरिया इजरू इजरी इजरिया इजरीना, ला तजरी ला तजरिया ला तजरू ला तजरी ला तजरिया ला तजरीना। जी, बका यब की से और रोने से, तो मैं तर्जुमा करता हूँ, आप बनाइएगा। रो आप एक मर, बाकी इब की, इब के बका है ना, इब की। जी, रो आप इबकी दो मर, इबकिया रो आप सब मर, इबकियू इब कू, इबकू रो आप एक और है, इबकी इबकी, रो आप दो मर, ओ दो और थे, रो इबकिया इबकिया आप सब खवातीन, इबकीना बहुत अच्छा, मत रो आप एक मर, ला ला बकी बका यब की, ला तब की, ला तबकी मत रो आप दो मर, ला तबकिया मत रो आप सब मर। ला तबकी यू जी, और मत रो आप एक औरत, ला तब की मत रो आप दो औरतें, ला तब किया ला मत रो आप सब औरतें, तब की ना बहुत अच्छा। जी, तो ये हो गया अमर और नहीं। अब आ जाता है इसमें फाइल और इसमें फूल, बिल्कुल आसान है। जी, इसमें फाइल पढ़ेंगे जाजिन, जाजिन जाजियानी, जाजियानी जाजूना, जाजूना जाजियतुन, जाजियतुन जाजियतानी, जाजियातुन। जाजियतानी जाजियातुन जी, और अगर जारिन से पढ़ेंगे, जरा यजरी से, तो जारिन, जारियाने, जारिन जारूना, जारियानी जारूना जारियातुन जारियतानी जारियतुन, जारियतुन, जारियातुन जारियतुन, जारियतुन जारियतानी जारियातुन बहुत अच्छा। जी, इस मफूल मजजियुन, बदला दिया हुआ एक मर, जाजन बदला देने वाला एक मर, और मजजियुन बदला दिया हुआ एक मर। जी, मजजियुन, मज़ियुन मज़ियानी मज़ियुना बहुत मज़ियतुन मज़ियतानी मज़ियातुन और जरा ये जल्दी से पढ़े तो, मजरियुन मजरियानी मजरियुना मजरियतुन मजरियतानी मजरियातुन बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। जी, इस तरह मबकियों, मबकियाने, मबकियुना, मबकियातुन, मबकियाताने, मबकियातुन, मजरियुन, ये हम ऊपर मखशियुन में ये पढ़ चुके हैं, इसके पूरे का पूरा कानून क्या इसमें ये था, मजजूयुन, मजजूयुन, और कायदा लगा, कायदे का नाम वही था जो ऊपर हम पढ़ चुके हैं, उसी कायदे के तहत, यानी वाव को या से तब्दील किया और या से पहले वाले पेश को भी जेर से तब्दील किया, तो मजजूयुन से मजजीयुन बन चुका है। पिछले सबक में ये हम तफसील से पढ़ चुके हैं, जो सबक मदईयुन का है, नहीं मखशियुन और मजजीयुन, मर्जियुन का कायदा भी मर्जियुन का नाम है उसका, मर्जियुन के कायदे से उसी तरीके से ये मजजीयुन, मजियानी, मजजीयुन, मज़िया तो मज़िया ने मज़िया तो, इंशाअल्लाह तबारक ताला अभी ये कुछ बाकी है, और ये हमारा सबसे आखिरी नाकिस में से सबक है, इसके बाद लफीम का शुरू होगा, लेकिन उसके शुरू करने से पहले हम
पिछले 3 असबाब का कुछ न कुछ जायजा लेंगे ताकि अगले 2 ऑटोमेटिकली आपको खुद आ जाए। सुभान अल्लाह व बिहमदिक व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुक व अतूबु इलैक।